शीत दिन सरी सरी आसलानी ता संगे समस्त घरे थंडा और खास लगी रही आउ जदि थरे खास स्टार्ट होगा ना तो भल होबार ना धरनी। चलतु आज गोटे बढ़िया रेमेडी बताऊँ जोटा आप खास को पूरा गोटे दिन में रिलीफ करदेव। तो छोटू बड़ समस्ते खाईपारे तो जमार लेट करवानी। चलतु बनवा। ये गोटे ऑरेंज नहीं जाइए आपण मैंने जो प्रकार भी ऑरेंज ने कहीं ये मार्केट रे यही टाइप ऑरेंज एवं मिलूँ तो मुझे गोटे नहीं जाइए। ये ऑरेंज रो ऊपर पटू फाड़े काटी नवा आताकू गोटे कप रे स्टैंड करके रखी नवा। तापर गोटे छुरी ना गोटे स्पून साइज रे भल कि प्रेस कर नवा जहाँफल कि रस गुड़िक बाहरी आसो। आउ से ब्लैक सॉल्ट ब्लैक पेपर ता संगे टिके हलदी देकी मिक्स कर नवा। आउ गैस उपर 10 मिनट फुटे को छाड़देवा। ऑरेंज ठंडा है मऊ को मिक्स कर नवा। आउ ताकू कंटिन्यूअसली 2 दिन पर्यंत खाइबे देखिए आपनकर खास पूरा गायब हो। या बनवा जी खाइबा भी टेस्टी लगे।